अगर फ्री फायर के गन्स बात कर पाते। भाई तुझे पता है क्या एक दिन में कितने आवर्स होते हैं? हाँ 24 होते हैं। नहीं नहीं, थोड़ा ज्यादा ऐड कर ले। क्यों? क्योंकि आधा टाइम तो तुझे रिलोड करने में ही लग जाते हैं। खिखी खिखी। अरे ये तेरे पीछे से धुआं क्यों निकल रहा है? कहीं ये जलन की तो बदबू नहीं? अबे जलन क्यों होगी? सही बोल रहा है यार, तुझे टाइम कहाँ मिलता होगा ये सब के लिए? 2 बुलेट फायर करते हैं, रिलोड के लिए रोने जो लगता है। तेरी तो ज्यादा मत बोल, नहीं तो रिलोड करना पड़ेगा। जा बे लंबू। क्यों, तेरे चाचा का जगह है? अरे स्वागत तो करो हमारा। अबे मजबूत तू औकात में रह। अबे तुझे ग्रुप में बुलाया किसने? हम जहाँ खड़े होते हैं वहाँ से लाइन शुरू होती है और हम जहाँ खड़े होते हैं वहाँ पर लोगों की भीड़ हो जाती है। अबे रिलोड करने से फुर्सत मिलता है क्या तेरे को? निकल यहाँ से। सही तो बोल रहा है। क्या बे मकबू, पता नहीं तेरा नाम मैक्स 7 किसने रख दिया? तेरा नाम तो भुसभुसा गन होना चाहिए। क्यों बे? फायर करते टाइम भुस भुस जो करते रहते हैं।